एंड वेलकम बैक टू मैथमेटिक्स क्लास 8 वीडियो लेक्चर 3। इन द प्रीवियस वीडियो वी डिस्कस्ड अबाउट रिप्रेजेंटेशन ऑफ रैशनल नंबर्स ऑनटू अ नंबर लाइन। इन दिस वी विल डिस्कस इन डिटेल अबाउट द प्रॉपर्टीज ऑफ रैशनल नंबर। ऑन योर स्क्रीन यू मे सी द फोर इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज ऑफ रैशनल नंबर। The first property is closure property, then we have associative property, then commutative property and distributive property. In the example given to us, we have to use appropriate property so as to find the solution. The first one is minus 2 by 3 into 3 by 5 plus 5 by 2 minus 3 by 5 into 1 by 6. Now can you see this 3 by 5 is common? In the second term as well as in the fourth term, we have 3 by 5 as common. So by using the commutative property, we can bring the last two terms in front and we can write this as minus 2 by 3 into 3 by 5 minus 3 by 5 into 1 by 6 plus 5 by 2. Then again, from here we can take minus 3 by 5 common. So what is left with us? 2 by 3 plus 1 by 6. Plus 5 by 2. Here first we can add 2 by 3 and 1 by 6. So eventually we'll get the result as 12 by 6, which is equivalent to 2. In our second example, we have 2 by 5 into minus 3 by 7 minus 1 by 6 into 3 by 2 plus 1 by 14 into 2 by 5. Here see, 2 by 5 is common. So again, by using the commutative property, we can bring the last term in front. So we get 2 by 5 into minus 3 by 7 plus 1 by 14 into 2 by 5 minus 1 by 6 into 3 by 2. And then by using the distributive property, we can take this 2 by 5 as common. So 2 by 5 into, in the bracket we have minus 3 by 7 plus 1 by 14 minus 1 by 4. This gives us the result minus 11 by 28. Now we have multiplicative inverse. What is multiplicative inverse? In mathematics, the reciprocal of a number is called its multiplicative inverse. For example, the inverse of 2 will be 1 by 2. The inverse of 3 will be 1 by 3. The inverse of minus 4 would be minus 4. And 1 by 9 would be 9. So whatever number we have, we just have to reciprocal it. That is, whatever number we have to put it to the denominator and in the numerator we have to place 1. See, an example is given here. What is the multiplicative inverse of 15? So multiplicative inverse of 15 will be 1 upon 15. Actually, multiplicative of any number is that number which when multiplied with the initial number gives us the product as 1. So this is what is shown in the example. Additive inverse. In mathematics, the additive inverse of a number is the same number with a negative sign. Example, the additive inverse of 2 will be minus 2, 3 will be minus 3, 1 by 4 would be minus 1 by 4. So whatever number we have, we just have to put a negative sign in front of it so as to find the additive inverse. See, the example given here is the additive inverse of 2 by 8 will be minus 2 by 8. The additive inverse of minus 5 by 9 will be minus of minus 5 by 9. And we have learned in integers that minus of minus becomes plus. So, additive inverse of minus 5 by 9 will be plus 5 by 9. Again, the additive inverse of minus 6 by minus 5 will be minus 6 by 5. And the additive inverse of minus 2 by 9 will be 2 by 9. The additive inverse of 19 by minus 6 will be 19 by 6. Hello students, now we are starting with exercise 1.1 from chapter 1. इसमें जो first question है उसके दोनों parts तो हमने example में देख ही लिए. क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ चलते हैं. क्वेश्चन नंबर 2 में दिया है राइट द एडिटिव इनवर्स ऑफ ईच ऑफ द फॉलोइंग. एडिटिव इनवर्स अभी आपने देखा किसी भी नंबर का एडिटिव इनवर्स हम कैसे निकालते हैं.
नंबर का एडिटिव इनवर्स निकालना होता है तो हम बस उस नंबर का साइन चेंज कर देते हैं, है ना। फर्स्ट पार्ट में हमारे पास नंबर है वो है 2/8, तो 2/8 का एडिटिव इनवर्स क्या होगा? अब 2/8 क्योंकि पॉजिटिव साइन का है तो इसका जो एडिटिव इनवर्स है नेगेटिव में होना चाहिए, तो यहाँ लिखेंगे एडिटिव इनवर्स ऑफ 2/8 इज -2/8। एडिटिव इनवर्स किसी भी नंबर का एक ऐसा नंबर होता है जिसको अगर हम उस नंबर में ऐड करते हैं तो हमें जीरो मिलता है। यहाँ पर देखिए, अगर मैं 2/8 और -2/8 को ऐड करूँगी तो मुझे जीरो मिलेगा। तो कोई भी नंबर उसका साइन जब हम चेंज कर देते हैं, पॉजिटिव से नेगेटिव बना लेते हैं या नेगेटिव से पॉजिटिव बना लेते हैं, तो हमें क्या मिल जाता है? एडिटिव इनवर्स। सेकेंड पार्ट में हमें नंबर दिया है -5/9। यहाँ पे देखिए नंबर का साइन क्या है? माइनस। तो अगर हमें इसका एडिटिव इनवर्स निकालना है तो ये नंबर क्या हो जाएगा? माइनस से प्लस। यहाँ पर आएगा एडिटिव इनवर्स ऑफ -5/9 इज 5/9। सिंपल। नेक्स्ट अप इज द एडिटिव इनवर्स ऑफ -6/-5। थर्ड पार्ट में जो हमारे पास नंबर है वो है -6/-5। अब आप जानते हैं माइनस माइनस डिवाइड में है तो क्या हो जाएगा? कैंसिल हो जाएगा। तो जो नंबर है वो हमारे पास क्या है? 6/5। हमें एडिटिव इनवर्स निकालना है 6/5 का। अब क्योंकि 6/5 एक पॉजिटिव नंबर है तो इसका जो इनवर्स आएगा वो आएगा नेगेटिव में। यहाँ पर आ गया एडिटिव इनवर्स ऑफ 6/5 इज -6/5। अब फोर्थ और फिफ्थ पार्ट आप खुद से ट्राई करिए इसी तरह। नेक्स्ट पार्ट में हमें बोला, हमें वेरीफाई करना है माइनस ऑफ -x = x। जहाँ पे फर्स्ट पार्ट में x का जो वैल्यू है वो दिया है 11/15 और सेकेंड में x का वैल्यू दिया है -13/17। तो जब भी हमारे पास वेरिफिकेशन वाले क्वेश्चन होते हैं वहाँ पे हम LHS और RHS करके हमारा जो सोल्यूशन है वो स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर LHS में क्या दिया है हमें? -x। तो देखिए -x क्या आएगा? माइनस साइन ऐसे ही, फिर से माइनस साइन ऐसे ही, और x की जगह हम क्या पुट कर देंगे? x की जगह हमें पुट करना है 11/15। आप जानते हैं इंटीजर्स में आपने पढ़ा ही होगा माइनस ऑफ माइनस क्या हो जाएगा? कैंसिल हो जाएगा और ये प्लस बन जाएगा। यहाँ पर आ गया 11/15। अब देखिए RHS क्या है यहाँ पर? x का वैल्यू क्या दिया है हमें क्वेश्चन में? 11/15। यहाँ पे देखिए LHS और RHS सेम आ रहा है हमारे पास, तो यहाँ पर हम लिखेंगे LHS = RHS, hence proved। ऐसे ही सेकेंड पार्ट भी करेंगे। सेकेंड पार्ट में देखिए x हमें दे रखा है -13/17। तो LHS है हमारे पास -x, यहाँ पे वैल्यू रखेंगे माइनस। अब x का वैल्यू रखना है, x खुद से माइनस है तो यहाँ पर एक माइनस और आ जाएगा -13/17। अगेन माइनस से माइनस क्या हो जाएगा? कैंसिल होकर प्लस बन जाएगा और बाहर वाला जो माइनस है वो ऐसे ही रह जाएगा। यहाँ पर आ गया -13/17। RHS क्या है हमारे पास? x = -13/17। यहाँ दोबारा देखिए LHS और RHS बराबर आ रहा है, यही तो हमें प्रूफ करना है। LHS = RHS, hence true। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। नंबर्स गिवन है और उनका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालना है। जैसे कि अभी आपने प्रॉपर्टीज में देखा ही था किसी भी नंबर का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कैसे निकालते हैं,
उस नंबर को रेसिप्रोकल करके करें तो क्या आएगा, फर्स्ट हमें जो नंबर गिवन है वो है -13, इसका हमें निकालना है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स अब क्या आ जाएगा, इसी नंबर का रेसिप्रोकल, यानी कि जो भी नंबर गिवन है उसको तो डाल देंगे डिनोमिनेटर में और उसका न्यूमरेटर बना देंगे 1, तो इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स आ जाएगा 1/-13, इसको हम -1/13 भी लिख सकते हैं। ये आ गया हमारे पास -13 का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। सेकेंड देखिए, सेकेंड पार्ट है -13/19, इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कैसे निकालेंगे, सेम वही चीज, इस नंबर को रेसिप्रोकल कर देंगे, साइन नहीं चेंज करना, साइन हम चेंज करते हैं एडिटिव इनवर्स में, और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में हम नंबर को रेसिप्रोकल बना देते हैं। तो यहाँ देखिए, नंबर में न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर गिवन है, तो इसका जब रेसिप्रोकल करेंगे तो डिनोमिनेटर तो चला जाएगा न्यूमरेटर में और न्यूमरेटर आ जाएगा डिनोमिनेटर में, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स आ जाएगा -19/13। नेक्स्ट पार्ट में गिवन है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालना है 1/5 का, नंबर गिवन है 1/5, इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स आ जाएगा, अगेन डिनोमिनेटर को लिख दो न्यूमरेटर में, न्यूमरेटर को लिख दो डिनोमिनेटर में, यहाँ पर मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स आ जाएगा 5/1, या फिर हम सिंपली 5 भी कह सकते हैं आंसर हमारा। क्वेश्चन नंबर 4 के रिमेनिंग पार्ट्स आप खुद से ट्राई करिए। That's all for this session. We'll discuss further in the upcoming lecture. Thank you and have a nice day.